हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द माय यूट्यूब चैनल। तो एंड भाई आज आगे फिर से नए वीडियो में। सो गाइस इसमें कुछ ज़्यादा खास नहीं है गाइस। तो यार यहाँ पे मैं अपनी बाइक लेके आया था। मेरे को अपनी बाइक के इंजन से कुछ आवाज़ आ रही थी, मतलब टैपेट की आवाज़ आ रही थी, नॉइस। तो मैंने सोचा क्यों ना यार मैकेनिक को एक बार दिखवा लिया जाए, कहीं ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो जाए। तो वहाँ पर मैं ले आया गाइस मैकेनिक के पास। तो जो मैकेनिक है वो अपना दोस्त है, अपना यार दोस्त है, फ्रेंड है अच्छा खासा गाइस। सो उसके पास ले आया तो मैंने कहा बोला भाई, मैं कहा देखिए टैपेट से साउंड आ रही है। सो इस टैपेट से जो साउंड आ रही थी वो उसने इंजन खोल लिया, और उसके मतलब ऊपर का सिर्फ कैप ही खुलता है, उतना ज़्यादा कुछ पूरा इंजन नहीं खोलना पड़ता है। और गाइस एयर फिल्टर भी उसने बोला कि भाई ख़राब हो रखा है, तो वो भी चेंज करा दे। तो गाइस एयर फिल्टर भी मैं ले आया। एयर फिल्टर यार मेरे को 262 रुपये का पड़ा था गाइस। शॉप से मिल गया था, ओरिजिनल बजाज का। तो गाइस अभी एयर फिल्टर तो बदल जाएगा, और उसके बाद टैपेट भी गाइस इसमें गाइस 2 इनलेट और 2 आउटलेट होते हैं टैपेट। सो उसमें से एक टैपेट में ज़्यादा प्रॉब्लम थी, मतलब एक साइड के टैपेट में ज़्यादा प्रॉब्लम थी, आउटलेट वाले में। और बाकी गाइस 3 टैपेट मतलब एकदम ओके से। तो गाइस इतना ही काम था, और ज़्यादा कोई बड़ा काम नहीं था गाइस एनएस में। तो इस वीडियो को बनाने का पर्पस यही है कि अगर आपकी बाइक में भी थोड़ी बहुत अगर प्रॉब्लम है तो गाइस उसे इग्नोर ना करें, ठीक है। एक बार मैकेनिक के पास दिखा लें तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। एंड भाई दूसरी बात, तो मैंने सोचा भी यार चलो खुल रहा है तो एयर फिल्टर भी मतलब बदलवा ही लिया जाए। उसका भी गाइस एयर फिल्टर का भी काम हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इस टैपेट जो है वो भाई ने प्रॉपर अपने हिसाब से देख के, जो मतलब अब ये बात तो मैकेनिक को ही पता होती है कि क्या सीन क्या नहीं है, मेरे को उतना ज़्यादा तो खास कुछ पता नहीं है। तो उसने टैपेट सेट कर दिया है इस, ठीक है। तो एंड भाई जो हेड के ऊपर जो कैप लगी रहती है जहाँ पे टैपेट वगैरह होते हैं, तो वो उसको थोड़ा लगाना औखा सा लगता है गाइस। तो आप किसी प्रोफेशनल मैकेनिक से देख के ये सब काम करवाएं, ठीक है, तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। या तो फिर आप एजेंसी से करवा लो। एजेंसी में थोड़ा ज़्यादा कॉस्ट लगेगा, वही लगभग 1,000 रुपये के समथिंग, और बाहर आपका 300-400 रुपये में ये काम हो जाना है टैपेट वाला। सो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करो, और चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब मारो। और मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है भाई।